एक समय की बात है, एक हरेभरे और जीवंद जंगल में मोको नाम का एक शरार्ती और मूर्ख बंदर रहता था। अपनी मूर्खता के बावजूद मोको का दिल सोने का था और वह किसी को नुकसान नहीं पहुचाना चाहता था। जंगल को पकरने के लिए आगे बाया। जैसे ही मोको ने फल को छुआ, जमीन से एक जाल उचला और उसे अपने जाल में फंसा लिया। घबराया हुआ और डरा हुआ, मोको इधरुधर छटपटा रहा था, खुद को जाल से छुडाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन खुद को और भी अधिक उलजाने में सफल रहा। जंगल के अन्य जानवरों ने जल्द ही मदद के लिए मोको की चीक सुनी और उसकी मदद के लिए दोर पड़े। और अधिक सतर्क रहने की कसम खाई। उस दिन से मोको को जंगल के बुद्धिमान मूर्ख के रूप में जाना जाने लगा, उसने अपने अनुभवों का उप्योग करके अने जानवरों को अभिने से पहले सोचने के महित्व और टीम वर्क और सहयोग की शक्ति के बारे में मूलेवान सबक सिखाया और यदिपी मोको कभी कभी मूर्ख रहा होगा, उसका दिल हमेशा सही जगह पर था और उसके कारनामे एक अनुसमारक के रूप में कारे करते थे कि सबसे मूर्ख प्रानी भी अपने दोस्तों की मदद से सीख सकते है और बर सकते है